अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अरसलान अहमद और आप देख रहे हैं पुरस्कार वाक़यात। और आज हम आपके लिए एक पुरस्कार वीडियो लेकर आए हैं। इस वीडियो का उन्वान है जानवरों का कब्रिस्तान। हम आपको बताएंगे कि जानवरों का कब्रिस्तान कहाँ है और कौन से लोग जानवरों को दफनाते रहे हैं। वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले आने वाले नए दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ बढ़ें बेल आइकन का बटन ऑन कर दें ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करें तो उनको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। काहिरा मिस्र के कदीम एहराम फ़िरौन की हनूद शुदा लाश की वजह से काफ़ी मशहूर हैं, लेकिन हाल ही में खोला गया एक मकबरा अलग ही किस्म के ख़तरनाक राजों से पर्दा उठा रहा है। अस्फ़हान शहर से 500 मील की दूरी पर वाक़या मकबरा 3500 साल कदीम है। इसे हाल ही में खोला गया तो अंदर इंसानी ढांचों के साथ एक चीज़ भी दरियाफ्त हुई कि जिसकी तवक्का कई दहाइयों से पहले तहकीकी में मसरूफ़ माहिरीन आसार कदीमा को भी नहीं थी। मिस्र की वज़ारत आसार कदीमा के सरबराह ने बताया कि इस मकबरे ताल्लुक़ 1479 कबल अज़ मसीह में मिस्र पर हुक्मरानी करने वाले फ़िरौन थाटोमस सोइम और आमिन होतब सोइम से है। इसकी मुनफरद तरीन बात इंसानी ढांचों के साथ मिलने वाले जानवरों और रेंगने वाले जानवरों के ढांचे हैं जो मिस्र के कदीम मकबरों से पहली मरतबा दरियाफ्त हुए हैं। ये एक नया इंकशाफ है कि यहाँ सिर्फ इंसानों को ही नहीं बल्कि जानवरों को भी दफनाया जाता रहा। इस इलाके में वाक़या इन मकबरों में खुदाई का काम 4 साल कबल शुरू किया गया था। इब्तदाई तौर पर मकबरों से मुतअद्दिद इंसानी ढांचे और हड्डियां मिली थीं, लेकिन गुज़श्ता कई साल शुरू की जाने वाली नई खुदाई से इंकशाफ हुआ कि यहाँ जानवरों को भी फ़िरौनियों के साथ दफनाया गया था। इंसानी ढांचों के साथ सांप और बिच्छू जैसे जानवरों के ढांचे मिले हैं, जबकि कदीम मज़ाहिब की मुक़द्दस अशिया और अलामात इन मकबरों में दफन मिली हैं। इलाके में खुदाई का काम जारी है और माहिरीन आसार कदीमा हैरत अंगेज़ इंकशाफ की वीडियो कैसी लगती है इसके लिए हमको नीचे कमेंट करके बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, इस पर अपनी राय दें ताकि हम मज़ीद अच्छी वीडियो आपके लिए लेकर हाजिर हो सकें। और अगर आपकी कोई फरमाइश है तो वो भी आप हमको बताएं।